वाह, कितने सुंदर फूल हैं, है ना प्यारी बिल्ली? इनकी खुशबू भी बहुत ही बढ़िया है। ओह, ब्लेस यू किटी। कोई बात नहीं, लो ये टिश्यू ले लो प्यारी बिल्ली। हाय दोस्तों, मुझे यकीन है नन्ही ही बिल्ली की तरह ही आप सभी को भी कभी ना कभी छींक जरूर आती होगी। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है ऐसा क्यों होता है? तो आज के इस एपिसोड में हम सब चलते हैं छींक की दुनिया में और ढूंढते हैं जवाब इस खास सवाल का कि हम छींकते क्यों हैं। ज़ूम इन। छींकना, जिसे स्टर्न्यूटेशन भी कहते हैं, ये हमारे शरीर का कुदरती तरीका है किसी चीज से छुटकारा पाने का जो नाक के अंदर परेशान कर रही हो। कोई भी बाहर के कण जैसे मिट्टी, परफ्यूम, धुआं और यहाँ तक कि आपके पेट के बाल भी नाक के अंदर वाले हिस्से को गुदगुदा और परेशान कर सकते हैं और छींक ला सकते हैं। तो जब एक अनचाहा कण अंदर जाता है नाक के नर्म हिस्से में जिससे गुदगुदी होती है, तो एक संदेश दिमाग के एक खास हिस्से में जाता है। उसके बाद दिमाग संदेश भेजता है उन सभी मसल्स को जिन्हें मिलकर काम करना होता है, हैरान कर देने वाली एक कॉम्प्लेक्स प्रोसेस के लिए जिसे हम कहते हैं छींक। हालांकि छींकना चाहे अपने आप होने वाला एक्शन लगे, लेकिन इसमें कॉम्प्लेक्स कोऑर्डिनेशन होता है क्योंकि दिमाग को जरूरत पड़ती है शरीर के कई हिस्सों से एक साथ काम करवाने की। ये होता कैसे है? तो जैसे ही दिमाग छींकने के लिए सिग्नल भेजता है, तो पलक झपकते ही आप पाओगे कि आपकी आंखें बंद हो जाती हैं। आपकी जीभ मुंह के ऊपर वाले हिस्से की तरफ जाती है और दूसरे हिस्से जैसे कि बेली मसल्स, चेस्ट मसल्स, डायफ्राम, वोकल कॉर्ड्स और थ्रोट मसल्स एक साथ काम करती हैं एक जोरदार छींक लाने के लिए और उन परेशान करने वाले कणों को नाक से बाहर निकाल देती हैं। बाहर निकलती हवा, पानी और म्यूकस के साथ करीब 170 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड पर। वाह, आप हैरान हो गए ना दोस्तों? लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ अनचाहे कणों के नाक में जाने की वजह से किसी को छींक आती है। इसकी कुछ और भी वजह होती हैं, जैसे जब ठंड लग जाए या जब वायरस अपना टेम्परेरी घर बना ले नाक के अंदर। कुछ लोग छींकते हैं एलर्जीज की वजह से या फिर कुछ खास चीजों के संपर्क में आने पर, जैसे कि एनिमल डैंडर या पॉलन। इसकी वजह चाहे जो भी हो, आप हमेशा याद रखना कि छींकना भी एक ऐसी वजह है जिसमें जर्म्स और फ्लू वायरसेस हमारे आसपास फैल जाते हैं। तो टिश्यू इस्तेमाल करना कभी मत भूला करो या कोहनी के अंदर वाले हिस्से पर छींका करो। ट्रिविया टाइम। क्या आपको पता है कुछ लोगों को छींक आ जाती है जब वो बाहर निकलते हैं सूरज की रोशनी में? तब उनकी नाक में किसी तरह की इरिटेशन नहीं हो रही होती है और शायद उन्हें सूरज से एलर्जी भी नहीं होती है, बल्कि वो होते हैं फोटिक स्नीजर। फोटिक मतलब कि लाइट, और कुछ लोग तो लाइट के प्रति बहुत ही ज्यादा सेंसिटिव होते हैं, जो वजह बनती है छींक की। इसको जेनेटिक ट्रेट माना जाता है, मतलब कि अगर कोई फोटिक स्नीजर है तो ये परेशानी उसे माता पिता से मिली होगी। उम्मीद है आज का एपिसोड पसंद आया होगा। अगली मुलाकात तक मैं यानी डॉक्टर बायनॉक्स ज़ूमिंग आउट। कोई बात नहीं।